ऑनलाइन किसान चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। किसान भाइयों, ट्रैक्टर सेल के लिए आ चुका है। ट्रैक्टर जो स्वराज का 855 एक्सीएम ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर जो 5 स्टार ट्रैक्टर किसान भी सेल के लिए आ चुका है। ट्रैक्टर के साथ में जो है पूरा बारदाना मिलेगा। किसान भी आपको चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दे ताकि जब मैं कोई नया ट्रैक्टर या वाहन की वीडियो डालूँ तो सबसे पहले देख सके आप किसान भाइयों ट्रैक्टर के बारे में। स्वराज का 855 ये एक्सीएम ट्रैक्टर है। रिवर्स वीडियो के साथ में किसान भी ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर के साथ में जो है रीपर मशीन मिलने वाला है, एक नया रूटावेटर मिलेगा और साथ में एक नई ट्रॉली मिलेगी जो कि जैक वाली ट्रॉली किसान भैया है। 750-16 के टायर है आगे, जिस पे बम्फर भी लग रहा है। पिछले वाला टायर इसके ट्रैक्टर के जो है 1428 का है, जो कि 70 से 80% के लगभग टायर किसान भी ट्रैक्टर के बच रहे हैं। और साथ में छतरी लग रही है। पूरे पेपर कंप्लीट मिलेंगे, आरसी मिलेगी, तुरंत नाम भी हो जाएगा। और फुली साइड शिफ्टिंग गियर बॉक्स के साथ में है। सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग में है। ट्रैक्टर देख सकते हैं। ट्रैक्टर के साथ में रूटावेटर मिलने वाला है जो कि विश्वकर्मा कंपनी का रूटावेटर बहुत ही बढ़िया है। और ट्रैक्टर के साथ में ट्रॉली मिलने वाली है जो कि जैक वाली ट्रॉली है। ट्रैक्टर की मॉडल की बात करेंगे तो ट्रैक्टर जो है 2014 का मॉडल है। ट्रैक्टर या पूरा सामान का जो डिमांड किसान भाई ने मांग रखा है 4,25,000 रुपये का डिमांड मांग रखा है। ट्रैक्टर जो सेल के लिए आ चुका है पटियाला पंजाब से। ट्रैक्टर किसान भी सेल के लिए आ चुका है बहुत ही अर्जेंट में। ट्रैक्टर मालिक का नंबर जो है कमेंट करके बता दे दिया जाएगा। ट्रैक्टर जो है ये बहुत ही अर्जेंट में 52 HP का दमदार ट्रैक्टर किसान भी सेल के लिए आ चुका है। सस्ते दाम में किसान फाइनेंस पे जाएगा।